Good afternoon, all of you. Are you able to hear me? Yes, ma'am. कल मैंने कंप्लीट किया था ना यूपीएससी मैम नहीं स्टार्टेड विद जीओसी ओके डिड आई स्टार्ट विद इंडक्टिव इफेक्ट आई थिंक खत्म हो गया इंडक्टिव इफेक्ट खत्म और अभी हम लोग अभी नहीं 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 इंडक्टिव खत्म नहीं हुआ है मैंने आई थिंक एसिड एक्सटेंड किया है पार्ट वाज कंजुगेट बेस हां आई हैवंट डन ब्रॉन्ज लुईस बेस लुईस बेस करना बाकी है ना यस हां मैम कंपेयर बेसिक स्ट्रेंथ मैंने नहीं किया है ना अभी तक हां मेरा और एक फ्लैश है आई मूव दैट यू गो अहेड एंड So you have to start with the basic stretch. And have you all complete? मैम आपका आवाज है ना बीच में अटक रहा है और फिर से पता नहीं आवाज ही नहीं आया बाद में yeah, you can hear me? हाँ मैम अभी सुन गया हाँ नहीं वो घर पे थोड़ा स्पार्क हुआ वो डोर बेल है ना उसमें से उसमें से फायर निकला तो आई वाज जस्ट शॉर्ट सर्किट ठीक है शॉर्ट सर्किट ठीक है शॉर्ट सर्किट ओके आग देखना मतलब आग प्रोड्यूस हाँ आपको कुछ ना हो ध्यान रखो नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं आई कुड सी आई कुड स्मेल आया ना तो आई जस्ट चेक किया तो एकदम फायर निकला था तो मैंने पूरा मेन फ्रेम बिजली हां ठीक फाइन नाउ टू कंपेयर Lewis base means electron pair donor. It can donate a pair of electrons. Okay. Lewis base means electron pair donor. Now we know that ammonia is a Lewis base. Can ammonia donate an electron pair? Lone pair availability है ना? Lone pair availability है तो इसमें मैंने अगर acid add किया H plus तो ये H plus को इलेक्ट्रॉन देगा ना am I right? हाँ मैम H plus will attack that lone pair do you agree? So ammonia can donate and can in fact you can show the arrow like this so that you'll understand electron pair donate करेगा समझा? हाँ मैम so ammonia is a Lewis base because it can act as a lone pair donor Now, if I ask you to compare between ammonia and a primary ammonia, which will be a better donor of electrons? In other words, which will be a stronger Lewis base, ammonia or primary ammonia? Primer. Reason?
Can I say in primary amine, alkyl group will show plus I effect? Yes. And if there is plus I effect, what will happen to the electron density of nitrogen? बढ़ जाएगा ना इंक्रीज नाइट्रोजन पे डेल्टा माइनस आ जाएगा तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रहा है जिसके वजह से इट्स एबिलिटी टू शेयर दिस इलेक्ट्रॉन पेयर विल बिकम मोर डू यू एग्री यस हां सो प्राइमरी अमाइन विल बी अ स्ट्रॉन्गर लुईस बेस एज कंपेयर टू अमोनिया व्हाट अबाउट अ सेकेंडरी अमाइन इट विल बी मोर स्ट्रॉन्गर यस इवन स्ट्रॉन्गर बिकॉज plus I effect from either side. So if I now tell you about tertiary amine? Strongest. Yes. Stronger. Triple delta minus. नहीं triple delta minus तो छोटा हो जाता है. Delta जितनी बार लिखोगे उतना छोटा छोटा होते जाएगा. समझा? Delta minus minus minus. हाँ. Okay. So if you see the order of basic strength here. Tertiary will be more stronger than secondary. Secondary will be more stronger than a primary, which is more stronger than ammonia. This is the order of basic strength. But this order is observed in gaseous phase. And in any fluid aprotic solvent I'll tell you what is an aprotic solvent this order is observed this order is based on inductive effect so can I say more the plus I effect more stronger will be the base yes ma'am okay larger the plus I effect stronger is the base This is opposite of acidic strength, correct? Acidic strength में अगर plus I effect ज़्यादा होता है तो acid weaker होता है। उसमें minus I ज़्यादा होना चाहिए, है ना? हाँ मैम। Minus I ज़्यादा होगा तो acid strong होता है। इसमें plus I ज़्यादा होगा तो acid strong, sorry base strong होगा। और इसमें minus I ज़्यादा रहेगा तो weak base रहेगा। हाँ weak base हो जाएगा। इस चैप्टर के लिए 70 टू 75 पेज एक्सरसाइज ही है पूरा हाँ इसमें आई थिंक 9 एक्सरसाइजेस है ना आपको बुक में हाँ मैम 9 एक्सरसाइज है और उसके बाद आई थिंक विंडो है फिर ये है गेट इक्विप्ड है बहुत बड़ा है ये चैप्टर यस मैम डिड यू ट्राई द फर्स्ट एक्सरसाइज हाँ मैम किया कुछ मिल रहा था उसमें से आंसर्स हाँ मैम मेजॉरिटी तो मिल गए एक या दो शायद नहीं मिले ओके ओके मैम इतना तो पता चल गया कि आपने जो लिखवाया था ना वो याद नहीं किया ना तो फिर आई गई नहीं हाँ नहीं आया I told you all not there remembering those orders is very important But you are going to do it n number of times. So, धीरे धीरे वो सारे orders याद हो जाएं. Today we have a PTM, I think, evening. Yes, ma'am. 5 o'clock. Yeah, 5 o'clock. It's only for batch 7 and 8, na? Ma'am, कुछ mention नहीं था message में. हाँ, ma'am. Mention तो कुछ नहीं बोला. नहीं पर आपके ग्रुप में आया होगा ना वो मैसेज हाँ मेरा ख्याल से मतलब 7-8 के लिए ही रहेगा शायद हाँ क्योंकि केमिस्ट्री के लिए मुझे बोला है ना तो मैं 7-8 ले रही हूँ फिनिश्ड हाँ मैम हाँ
तो ये ऑर्डर इज टू इन बेसिक्स, दिस बेसिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर इज टू इन गैसियस फेज ऑफ द मॉलिक्यूल्स एंड इन एप्रोटिक सॉल्वेंट. सो नाउ आई विल टेल यू व्हाट आर एप्रोटिक सॉल्वेंट. आर हियर स्टैंड्स फॉर अल्काइल ग्रुप. अल्काइल ग्रुप मींस अ चेन ऑफ कार्बन एटम्स. ओके, आर इज अल्काइल ग्रुप. ओके ओके, नाउ आई विल टेल यू व्हाट आर प्रोटिक एंड एप्रोटिक सॉल्वेंट्स. Solvents are basically classified into two types. You have protic solvents and aprotic solvent. You know what is a solvent first of all? Dissolving medium. Okay, dissolving medium is a solvent. Okay, dissolving medium is solvent. Now solvents, you have two types: protic and aprotic. Protic solvents are those which are capable of forming hydrogen bonds with solute particles. And aprotic will be incapable of forming hydrogen bonds. सो एप्रोटिक इनकेपेबल होते हैं, दे कैन नॉट फॉर्म एनी हाइड्रोजन बॉन्ड्स. एग्जाम्पल ऑफ प्रोटिक सॉल्वेंट, कैन आई से वॉटर इज अ प्रोटिक सॉल्वेंट बिकॉज वॉटर कैन फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड्स. हाँ मैम. यू नो विच टाइप ऑफ मॉलिक्यूल्स कैन फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड्स? द हाइड्रोजन हैज टू बी डायरेक्टली कनेक्टेड टू HCl भी होगा ना, ऑक्सीजन नाइट्रोजन फ्लोरिन. इफ द हाइड्रोजन इज डायरेक्टली कनेक्टेड टू ऑक्सीजन नाइट्रोजन और फ्लोरिन, इट कैन फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड्स. Is this hydrogen connected to oxygen, nitrogen or fluorine? Yes, ma'am. Oxygen. Yes, this can form hydrogen bond. And hydrofluoric acid also will be protic solvent. Yes. This also can form hydrogen bond. Even alcohol can form. Am I right? हाँ मैम. और नाइट्रो बोल रहे हैं आपने, क्या बोला? नाइट्रोजन. हाँ, HF also can form hydrogen bond. Am I right? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So these can form hydrogen bonds. So these are classified as protic solvents. Aprotic mein kya hota hai? They don't have any hydrogen directly bonded to oxygen, nitrogen or fluorine. Again, aprotic do tarah ke hote hain. You have polar aprotic and you have non-polar. Polar means it will have a dipole moment. And non-polar means zero dipole moment. Non-polar mein you can take carbon tetrachloride, benzene. These are कोई भी मतलब zero. हाँ, zero dipole moment होता है. No. हाँ. This Lewis base का is applicable for both polar and non-polar. Aprotic solvent. Yeah, polar and non-polar. Basically हम polar में dissolve करते हैं because this molecule is polar ना. Isn't this molecule polar? Yeah, it is. So it will dissolve in polar solvents. It won't dissolve in non-polar. Fine. So polar solvents are to be considered here. But polar aprotic. Huh? Polar aprotic. Polar aprotic mein ye order hai. If I take protic, then the order changes. Why it changes, that also I will explain. Okay. Polar aprotic mein you can take acetone, ether. You know what is acetone? मैं पहली बार नाम सुन रहा हूँ, मैं मेरी बात बोलूँ. अरे ये होता है ना एसिटोन, मैंने बताया भी था, ये नेल पॉलिश रिमूवर होता है. हाँ इसको एसिटोन. सिंपलेस्ट कीटोन. हाँ सिंपलेस्ट कीटोन. ईथर्स आर आल्सो एप्रोटिक पोलर सॉल्वेंट्स. दिस इज ईथर, करेक्ट? हाँ मैम. यस मैम. Yeah. Then even this is a aprotic solvent. This is dimethyl sulfoxide. DMSO बोलते हैं इसको. This is also aprotic polar dimethyl sulfoxide. ये भी aprotic है. This is dimethyl formamide. Dimethyl
form amide. They call it DMF. DMF is also aprotic polar. तो ये मैं जो भी ये सर्किल कर रही हूं ये सारे एप्रोटिक पोलर समझा मैम एक बार वापस बोलो तो मेरे को थोड़ा समझ में नहीं आया ओके आई एम रिवाइजिंग व्हाट आई हैव डन हियर फाइन आई वाज डूइंग द बेसिक स्ट्रेंथ ऑफ अमाइन्स एंड आई गेव यू दिस ऑर्डर बेस्ड ऑन इंडक्टिव इफेक्ट 3 degree amine will be the strongest base because of maximum plus high effect. Am I right? Yes. And ammonia will be the weakest base because plus high effect nahi hai usme. So the basic strength here is decreasing. But this strength you will be giving only in which phase of the molecule? This is true. Yes, yes. This order is true only when I take gaseous form of these compounds or if I take them in with solvent? Yes, ma'am. ए प्रोटिक सॉल्वेंट प्रोटिक सॉल्वेंट अगर लिया मैंने तो ऑर्डर बदल जाता है क्यों बदलता है दैट आल्सो आई विल एक्सप्लेन यू ओके सो आई वाज डूइंग द टाइप्स ऑफ सॉल्वेंट्स आफ्टर दैट सॉल्वेंट्स आर बेसिकली क्लासिफाइड इनटू टू टाइप्स यू हैव प्रोटिक एंड ए प्रोटिक प्रोटिक सॉल्वेंट्स आर दोज व्हिच आर केपेबल ऑफ फॉर्मिंग हाइड्रोजन बॉन्ड्स विद द सॉल्यूट पार्टिकल्स एंड ए प्रोटिक कैन नॉट फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड्स एनी हाइड्रोजन बॉन्ड्स विद द सॉल्यूट पार्टिकल्स प्रोटिक तो हमेशा पोलर ही होंगे डू यू एग्री हां मैम इसलिए वो हाइड्रोजन बॉन्ड बना पाते हैं ना बट ए प्रोटिक दो तरह के होते हैं यू हैव पोलर ए प्रोटिक एंड नॉन पोलर ए प्रोटिक पोलर मींस इट विल हैव अ नेट डाइपोल मोमेंट नॉन पोलर मींस डाइपोल मोमेंट विल बी जीरो जैसे कार्बन टेट्राक्लोराइड बेंजीन दीज आर इवन टॉलुइन टॉलुइन इज ऑल्सो नॉन पोलर ए प्रोटिक सॉल्वेंट Then polar mein you have acetone, ether, DMSO, DMF. DMSO ye hota hai dimethyl sulfoxide. DMF hota hai dimethyl formamide. Does these compound have any hydrogen bonded to oxygen, nitrogen or fluorine? No. Isme hai? Nahi. Isme hai? No. Nahi. So can these solvents form any hydrogen bonds? No. So they are aprotic. Am I right? And all these have a permanent dipole moment. So they are polar aprotic. Did you understand this now? So now this order you will give it as true when they are either in the gaseous phase or in aprotic solvent. Agar solvent protic liya jaise water. Water mein ye order same nahi rehta hai. Change ho jata hai. Kyunki water mein inductive effect ke saath saath हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी ऑपरेट करेगा एम आई राइट हां तो प्रोटिक है वो तो वाटर में इसका ऑर्डर क्या हो जाता है दैट आई एम गिविंग यू डिड यू ऑल फिनिश राइटिंग दी सॉल्वेंट्स वन मिनट हां वो सर्कल वाला लिख रहा हूं ओके मैम All of you finished? Yes, sir. So now we'll observe the order in protic solvent, such as water. So give the heading as protic solvent. Alcohol is also protic, right? Yeah, alcohol is also protic because alcohol mein H lies on oxygen, na? And what about carboxylic acids? Yeah, carboxylic acid is also protic. Fine. Yes, ma'am.
Okay. So now I am giving you a table first. In protic solvents, I'll explain this side and give the table this side. मतलब अल्काइल के लिए ना हाँ अगर अल्काइल ग्रुप मिथाइल ग्रुप है देन द ऑर्डर इज 2 डिग्री ग्रेटर देन 1 डिग्री ग्रेटर देन 3 डिग्री व्हिच इज ग्रेटर देन अमोनिया. इसका मतलब क्या हुआ? सेकेंडरी बड़ा है सबसे. हाँ जैसे 2 डिग्री में मिथाइल ग्रुप होना चाहिए, मतलब अगर मिथाइल हुआ तो दिस इज गोइंग टू बी अ stronger base than this one, which is going to be a stronger base than tertiary one also. इसमें मैंने alkyl group कौन सा लिया है? Ammonia. Methyl लिया ना alkyl group. हाँ हाँ अरे sorry इसमें methyl लिया alkyl. But if the alkyl group is ethyl group, then the order is 2 degree, 3 degree, 1 degree. एंड अमोनिया. तब 3 डिग्री थोड़ा और ज्यादा बेसिक हो जाता है 1 डिग्री से. अगर अल्काइल ग्रुप आइसोप्रोपाइल ग्रुप है, मतलब ये सब जगह आइसोप्रोपाइल होगा, समझा? हाँ सब जगह आइसोप्रोपाइल होगा. हाँ देन द ऑर्डर बिकम्स 1 डिग्री अमोनिया, 2 डिग्री, 3 डिग्री. But if it is a very bulky group, जैसे tertiary butyl group है अगर, then the order is ammonia becomes more basic than 1 degree. हाँ, but this order you have to give in which solvent? Protic. हाँ, protic solvent. अभी ये क्यों होता है ये order that I will explain. Protic solvent में ऐसा order क्यों आता है I will explain. Just write down this first. मैम क्वेश्चन में ऐसा लिखा गया नहीं ना कि कौन सा सॉल्वेंट है, ऐसा खुद से ही बताना पड़ेगा. क्वेश्चन में लिखेंगे नहीं तो फिर आपको यही देना, ये जो है इंडक्टिव इफेक्ट के बेसिस पे आंसर देंगे, वरना दे विल स्पेसिफाई कि प्रोटिक सॉल्वेंट में ऑर्डर क्या हो जाएगा. समझा? हाँ मैम समझ गया. मैम इसके बाद कॉन्जुगेट इफेक्ट करेगा ना? नहीं वो अभी हो गया ना, कॉन्जुगेट बेस का तो हो गया था ना कल. मतलब वो अपना मेसोमेरिक इफेक्ट की बात कर रहा हूँ. उसके पहले इलेक्ट्रोमेरिक करना है ना. ओके ओके कह रहा है प्रोसीड. डिड यू फिनिश? नो मैम. फाइन. सो नाउ व्हाई डज द ऑर्डर चेंज इन प्रोटिक सॉल्वेंट्स, लेट मी एक्सप्लेन. नाउ लेट मी टेक से अ प्राइमरी अमाइन. प्राइमरी अमाइन के पास लोन पेयर जो है, अगर उसने अपने लोन पेयर एसिड को दिया तो कहना है इधर एक बॉन्ड बनेगा उसके और एसिड के बीच में.
इसकी वजह से एन पे चार्ज क्या आ जाएगा, एन विल गेट अ फॉर्मल चार्ज, एम आई राइट? प्लस हाँ. नाउ दिस व्हेन प्रेजेंट इन वाटर इट कैन फॉर्म हाइड्रोजन बॉन्ड्स विद वाटर, डू यू एग्री? यस मैम. हाउ मेनी हाइड्रोजन बॉन्ड्स आर गोइंग टू बी फॉर्मड विद वाटर? थ्री. हाँ, थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड्स. नाउ दिस पॉजिटिव चार्ज मेक्स नाइट्रोजन इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, एम आई राइट? तो यहाँ पर एक प्लस आर इफेक्ट, आर ग्रुप है तो जो कौन सा इफेक्ट दिखाएगा? प्लस आई. तो प्लस आई इफेक्ट पॉजिटिव चार्ज को कम करने की करेगा नाइट्रोजन पे. हाँ. तो एक स्टेबलाइजिंग इफेक्ट है ये प्लस आई इफेक्ट जो स्टेबलाइज करेगा नाइट्रोजन के पॉजिटिव चार्ज को, और बाकी तीन और इफेक्ट्स है यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग जो और स्टेबलाइज करेगा मॉलिक्यूल को. आर यू अंडरस्टैंडिंग? हाँ मैम. ये हो गया प्राइमरी अमाइन के लिए. अब सेकेंडरी अमाइन जो है मैम, हाँ मैम, मैम प्लस होगा तो क्या आएगा बेस? प्लस होगा तो स्ट्रॉन्ग आएगा तो वीक आएगा बेस? अभी रुको, मैं पूरा ऑर्डर समझा रही हूँ, एक साथ समझाऊंगी सर, रुको दो मिनट. ओके मैम. अब यहाँ पर भी जब नाइट्रोजन सेकेंडरी अमाइन अपना लोन पेयर शेयर करता है हाइड्रोजन के साथ, इट गेट्स अ पॉजिटिव चार्ज. हियर देयर आर टू अल्काइल ग्रुप्स टू स्टेबलाइज इट बाय प्लस आई इफेक्ट, एम आई राइट? एंड अलोंग विद हाउ मेनी हाइड्रोजन बॉन्ड्स कैन बी फॉर्मड हियर? टू हाइड्रोजन बॉन्ड्स. सो दो अल्काइल ग्रुप स्टेबलाइज कर रहे हैं और दो हाइड्रोजन बॉन्ड से भी स्टेबलाइज हो रहा है वो. इफ आई टेक अ टर्शियरी अमाइन, इसने अपना लोन पेयर शेयर किया एच के साथ, तो आई गेट अ पॉजिटिव चार्ज, एम आई राइट? यस. हियर हाउ मेनी अल्काइल ग्रुप्स आर स्टेबलाइजिंग इट बाय प्लस आई? थ्री. एंड देयर इज ओनली वन हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म, एम आई राइट? यस. तो अगर ये स्टेबिलिटी हम देखते हैं इन तीनों का, अगर मिथाइल ग्रुप है जैसे आर ग्रुप की जगह, अगर सब जगह मिथाइल ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप बहुत छोटा होता है, मैं राइट? मिथाइल ग्रुप का प्लस का इफेक्ट ज्यादा डोमिनेंट नहीं कर पाता है. आर यू अंडरस्टैंडिंग? यस. एक ही कार्बन है ना, तो एक ही कार्बन में प्लस का इफेक्ट और हाइड्रोजन बॉन्डिंग मिलाकर सबसे जो स्टेबल होता है वो 2 डिग्री अमाइन होता है, इसलिए बेसिक स्ट्रेंथ उसका ज्यादा देखा गया है. समझा? ओके समझा. और अगर उसके बाद 1 डिग्री वाला देखा गया है, उसमें प्लस आई इफेक्ट और तीन हाइड्रोजन बॉन्ड्स बन रहे हैं, मिथाइल ग्रुप छोटा है तो इंडक्टिव इफेक्ट इतना डोमिनेट नहीं करेगा उसमें, इसलिए 1 डिग्री इज मोर देन 3 डिग्री. डिड यू अंडरस्टैंड दिस? बिकॉज 1 डिग्री में हाइड्रोजन बॉन्डिंग ज्यादा है एज कम्पेयर टू 3 डिग्री. दिस इज क्लियर? तो यहाँ पर कौन सा फैक्टर डोमिनेट कर रहा है? कैन आई से हाइड्रोजन बॉन्डिंग इज डोमिनेटिंग? हाँ, मगर अगर अल्काइल ग्रुप थोड़ा बड़ा हो गया, जैसे आर में यहाँ पर अगर इथाइल लिख रहे हो, तो अल्काइल ग्रुप थोड़ा बड़ा होने की वजह से इंडक्टिव इफेक्ट भी आ जाएगा अभी पिक्चर में. हाँ, इसकी वजह से 3 डिग्री में इंडक्टिव इफेक्ट ज्यादा होगा. तीन अल्काइल ग्रुप स्टेबिलाईज करेंगे, तीन इथाइल ग्रुप स्टेबिलाईज करेंगे इसको, एम आई राइट? तो उसमें इंडक्टिव इफेक्ट डोमिनेट करने की वजह से 3 डिग्री बिकम्स मोर देन 1 डिग्री. डिड यू अंडरस्टैंड दिस? हाँ मैम. तो यहाँ पर कौन सा डोमिनेटिंग फैक्टर है? हाइड्रोजन. यहाँ पर कौन सा डोमिनेटिंग फैक्टर है? इंडक्टिव. अब अगर ग्रुप और बड़ा हो गया, प्लस आई तो बढ़ेगा, बट साथ में क्या क्या और उसके साथ क्या बढ़ेगा? स्टेरिक रिपल्शन बढ़ेंगे. डू यू नो व्हाट इज स्टेरिक हिंड्रेंस? Yeah, ma'am. Staring what? Steric hindrance. Have you heard about this? No, ma'am. No. Steric hindrance is nothing but van der Waals repulsion. ये भी नहीं सुना है? No, ma'am. मैंने नहीं सुना. Ma'am, we have van der Waals repulsion. I think you all have done that van der Waals equation. Gaseous state mein kiya hoga na? Yes, ma'am. But you all must have heard. Have you all heard about van der Waals repulsive forces? These are the London dispersion forces. Have you heard about London dispersion forces? No, ma'am. You all didn't do that in gaseous state?
लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस नहीं किए? नहीं मैम। नो मैम। अच्छा ठीक है, अब मैं समझा रही हूँ फिर स्टेरिक हिंड्रेंस क्या है। To talk in terms of like steric hindrance, when I want to introduce कि ये क्या है, it is nothing but repulsion between the non-bonded atoms. Which is also known as van der Waals repulsion. Why would two non-bonded atoms repel each other? जैसे अगर नाइट्रोजन पे यहां पे एक मिथाइल ग्रुप है और यहां पे एक मिथाइल ग्रुप है, इनके बीच में रिपल्शन फोर्सेस होंगे। Why would they repel each other? Can I say they are very close to each other here? Yes. And since they are very close to each other, these bonds are made up of what? All bonds are made up of what? अरे इलेक्ट्रॉन से बनते हैं ना? Electrons. So can I say these electrons will start coming very close to each other if the atoms are close here? Attract. हाँ तो inter-electronic repulsions होंगे इनके बीच में? हाँ। Inter-nuclear repulsions होंगे? Am I right? Because the atoms have approached very close to each other, so there'll be repulsion between the nuclei of these atoms. There'll also be repulsion between the electrons of these atoms. This type of repulsion is called as van der Waals repulsion or simply steric hindrance. Did you understand this now? Uh-huh, man. The repulsion between non-bonded atoms in the molecule, which arises due to inter-electronic repulsions and inter-nuclear repulsions. These are known as van der Waals repulsion or simply steric hindrance, you call them. Did you understand this part now? Yes, ma'am. मतलब दोनों के बीच में इंटर रिपल्शन होता है इसलिए। हाँ, अगर मैंने ये ग्रुप ले लिया, ये बल्की ग्रुप है, इसमें ज्यादा कार्बन है, am I right? Yeah. As compared to these, this is a bulkier group. Do you agree? Yes, ma'am. हाँ, ma'am. तो अगर R की जगह ये बल्की ग्रुप लिख लिया तो कहने से these groups will, ये बड़े बड़े मतलब जो ये क्या बोलते हैं, ये बल्की ग्रुप होने की वजह से the atoms are going to come very close to each other, जिसके वजह से steric hindrance बढ़ेगा मॉलिक्यूल में, और स्टेरिक हिंड्रेंस बढ़ेगा तो उसका स्टेबिलिटी कम होता है। दैट इज वाई 2 डिग्री एंड 3 डिग्री, जिसमें 2 और 3 ये बल्की ग्रुप्स हैं, दे बिकम वीकर बेसिस देन 1 डिग्री एंड अमोनिया। डिड यू गेट दिस? बिकॉज 2 डिग्री और 3 डिग्री में स्टेरिक हिंड्रेंस और ज्यादा होगा। वाई और ज्यादा होगा? और ज्यादा 2 डिग्री में ऐसे 2 ग्रुप्स होंगे, am I right? हाँ। 2 डिग्री में ऐसे 2 ग्रुप्स होंगे नाइट्रोजन पे, और 3 डिग्री में ऐसे कितने ग्रुप्स होंगे नाइट्रोजन पे? 3। हाँ, so can I say repulsions between them will become very large? हाँ, due to which the stability of 2 degree and 3 degree amines become less, and therefore the order observed is here. ये तो और भी बल्कि हो गया। इसके ये अगर एक भी हो मॉलिक्यूल में नाइट्रोजन पे, अगर ये एक भी होगा तो स्टेरिक रिपल्शन बढ़ेंगे इसमें, जिसके वजह से इवन प्राइमरी अमाइन बिकम्स वीकर देन अमोनिया। सो दिस ऑर्डर इज बेस्ड ऑन स्टेरिक हिंड्रेंस। हाँ मैम, समझ गया मैम। वो उधर रफ मत करना, लिख कर रखो। नहीं नहीं, सो द फर्स्ट ऑर्डर व्हिच आई हैव गिवन इज बेस्ड ऑन हाइड्रोजन बॉन्डिंग, सेकंड वन इज बेस्ड ऑन इंडक्टिव, एंड द लास्ट वन इज बेस्ड ऑन स्टेरिक रिपल्शन। स्टेरिक हिंड्रेंस क्या बोलते हैं उसको? स्टेरिक हिंड्रेंस। हिंड्रेंस। ओके। इसको लंदन डिस्पर्शन फोर्सेस भी बोलते हैं। लंदन। लंडन, इट वाज डिस्कवर्ड इन लंडन। लंडन डिस्पर्शन फोर्सेस। ओके।
Did you all finish writing this? Yes, ma'am. This order will be you should be giving only when it is given as protic solvent, fine? Samjha ye? Haan ma'am, samjha. Can I proceed? हाँ मैम हो गया ओके सो नाउ आई विल आस्क यू फ्यू क्वेश्चन Someone tell me which will be a stronger Lewis base amongst the two. Ethanamine or propane one amine? First one. Reason? Usme kam rahega. Kya kam rahega? Maine solvent specify kiya. नहीं मैम तो फिर कौन सा सॉल्वेंट लेना है ये वाला ऑर्डर देना है ना आपको ये वाला ऑर्डर देना है ना अप्रोटिक हाँ तो अब बताओ कौन सा होगा इंडक्टिव इफेक्ट पे देना है किसका इंडक्टिव इफेक्ट ज्यादा होगा हाँ दिस विल बी स्ट्रॉन्गर समझा तो फिर सेकंड का हाँ मैम इंडक्टिव इफेक्ट के ऊपर है तो सेकंड का हाँ इन दोनों में से कौन सा इथेनामाइन और एन मिथाइल मिथेनामाइन एन मिथाइल मिथेनामाइन हाँ रीजन एन मिथाइल इंडक्टिव इफेक्ट सबसे पास में टू डिग्री इज मोर देन वन डिग्री ना यार हाँ समझा हाँ मैम दो साइड से मिलेगा इसमें बेसिक स्ट्रेंथ ए ग्रेटर देन बी ग्रेटर देन सी ए बी बी वाई ए सी बी इन दोनों में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग एटम है राइट हाँ मैम और ये ना इसे ये नाइट्रोजन से नजदीक है ना क्लोरीन तो माइनस आई इफेक्ट ज्यादा आएगा ना इसपे हाँ इसलिए और माइनस आई इफेक्ट ज्यादा होगा तो वीकर बेस होगा ये समझा हाँ मैम और ये स्ट्रॉन्गर बेस दूर से आया ना इसलिए हाँ सी वाला बेसिक स्ट्रेंथ ए ग्रेटर देन बी ग्रेटर देन सी रीजन बॉन्ड सैचुरेट होने के लिए इलेक्ट्रॉन विथड्रॉइंग इफेक्ट शो करते हैं ये कार्बन एटम्स हाइब्रिडाइज क्या है sp2 नहीं 3 है ये क्या है sp2 एंड लास्ट वन sp इसमें से प्लस आई इफेक्ट किसका ज्यादा होगा C. Which will have greater plus I effect? C. Huh? E. Sorry. E. S character कम है ना? S character कम है तो electronegativity इनका कम होता है. तो plus I effect बढ़ेगा. यहाँ पर S character क्या हो गया? ज्यादा है. Increase.
तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑफ कार्बन इज हाई, एम आई राइट? हां, विल दिस इजीली गिव इलेक्ट्रॉन टू नाइट्रोजन? बोथ आर इलेक्ट्रोनेगेटिव. विल इट शो हायर प्लस आई इफेक्ट? कैन इट शो हायर प्लस आई इफेक्ट? यू आर अंडरस्टैंडिंग माय क्वेश्चन? नो. एक इलेक्ट्रॉन नेगेटिव एटम है तो क्या वो इलेक्ट्रॉन जल्दी डोनेट कर पाएगा? नो. दीज आर मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कार्बन एज कंपेयर टू दीज. यस. तो विल दे डोनेट इजीली? नो, दे विल एक्सेप्ट इजीली. दे विल नॉट डोनेट हियर. सो इसका प्लस आई इफेक्ट बहुत कम होता है. तो प्लस आई इफेक्ट कम होने की वजह से बेसिक, हाँ, तो बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगा इसका? कम हो जाएगा ना? कम. हाँ, क्योंकि प्लस आई इफेक्ट बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ाता है और माइनस आई इफेक्ट क्या करता है? इट रिड्यूसेस द बेसिक स्ट्रेंथ. कुछ समझ भी रहा है कि नहीं? आई डोंट नो. हाँ मैम, समझा. वो थोड़ा मिस्टेक हो गया, माइनस आई का प्लस आई कर दिया. Give me the order. One. Strongest one will be which one? Strongest base. Yes, 2 will be the strongest base. 2 ke baad. Br. Ye kis pe decide kar rahe ho ye order? Ye order decide kis pe kar rahe ho? This order has been decided on what basis? Hydrogen bonding and electronegativity. No. Br or just look into the difference between the molecules. What is the difference in the molecules? Only these groups, na? हाँ मैम, मैं वही बोला. हाँ, तो ये groups कैसे decide करेंगे कि वो strong base होगा, weak base होगा? I और plus I और minus I. Electronegativity इतना ज़्यादा minus I effect उतना weaker base होगा. Do you agree? हाँ मैम. माइनस आई इफेक्ट का टेबल दिया है मैंने तुम लोगों को. क्यों दिया था? याद करने के लिए और उसे समझने, अरे सम सॉल्व करने के लिए. नहीं, वो पेपर को फाड़ के उसका चने वाले को बेचने के लिए दिया था मैंने. नहीं यार मैम, मेरे को याद था कि सीएल बीआर के बाद ही आएगा, उसके बाद का थोड़ा ये इसका तो मालूम था कि फोर सबसे बड़ा होता है. इसका मैक्सिमम माइनस आई आता है. डू यू एग्री? हाँ मैम, वो तो आपने बताया था. प्लस आई गेव यू द टेबल यस्टरडे ओनली आई थिंक दैट ऑर्डर. हाँ मैम, मैं तो खाली इसमें कंफ्यूज था, थर्ड वाले में कंफ्यूज था. थर्ड आएगा कि नहीं आएगा? ये नाइट्रो है ना, नाइट्रो का इसका मैक्सिमम माइनस आई है. नाइट्रो बाद में आता है उसका, फिर सीएल आता है और फिर बीआर आता है. याद है अभी? हाँ मैम याद है, मेरे को कंफर्म इतना मालूम था कि फोर्थ तो लास्ट ही आने वाला है, इसमें थोड़ा थर्ड वाले में थोड़ा को हो रहा. डिड यू राइट डाउन दिस? एक मिनट मैम.
हाँ रिवाइज करना पड़ेगा, रिवाइज कर लेना जरा कभी एक। अब TWT कल है ना, मंडे है, संडे है, सॉरी संडे को है। हाँ तो उसके बाद फिर रिवाइज कर लेना ये सब। मैम ये सब सॉल्व तो हो गया था, पर ये जो ये रहता है ना इसका माइनस आई और प्लस आई का इफेक्ट, उसका खाली ये याद नहीं रहता कितना सारा है ना पूरा, हाँ तो बता नहीं अभी। मैम इसका हो गया लिख गया मेरा। सबका हो गया था ना? मैम अपना अपना जो 11th का सिलेबस है उसके लिए कितना चैप्टर है ऑर्गेनिक में? 11th का सिलेबस आज है, पूरा सिलेबस, फुल सिलेबस आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू ऑल इन द पीटीएम, फाइन? हाँ मैम। सिलेबस कैसा है, पढ़ना क्या है, आपको कैसे पढ़ना है, कैसे अपना टाइम मैनेज करना है, everything I will be taking up in the PTM, fine? हाँ मैम, मैम वो भी बोल दे रहा प्लीज कि बैकलॉग कैसे कवर करें, बैकलॉग की बातें क्या? हाँ, I'll talk about all that, fine? Order of basic strength. मैम सबसे लास्ट में तो 5 आएगा और उसके उसके बाद 4। एक मिनट का NH2 1 2 3 पे लाएगा क्या सबसे पहले? Can I say this is 2 degree am I? Yes, first पे लाएगा उसके बाद ये भी 2 degree है, degree है। हाँ 1 2 1 2 3 4 5 ऐसा आएगा क्या? समझा? हाँ करेक्ट। हाँ मैम समझ। 2 degree will be more basic than 1 degree, और 2 degree में भी इन दोनों में कौन सा ज्यादा बेसिक होगा? ये वाला, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन का माइनस आई आ जाएगा, am I right? हाँ हाँ मैम। अब बचे है 1 degree है, 1 degree में से इन दोनों में क्लोरीन है में जो रहेगा तो ये वीकर बेसेस होंगे देन दिस, और इसमें क्लोरीन नजदीक है तो ये वीकेस्ट होगा। यस मैम। मैम 2 और 3 में ग्रेटर कौन होगा ये कैसे डिसाइड करेंगे? 2 degree will be more than 1 degree, ये JEE का क्वेश्चन है जो मैंने अभी लिखा है ना, उसमें ये तीनों तो दिए हुए थे और ये तीनों के साथ साथ एक और दिया था। ओके ये वाला दिया था, ये 1 2 3 और ये 4th था, ये 4th वाला लास्ट आएगा। हाँ 4th लास्ट आएगा।
डबल बॉन्ड का सतह इसलिए ये प्राइमरी अमाइन है एम आई राइट हाँ ये प्राइमरी है 1 डिग्री और यहाँ पे सारे कार्बन क्या हाइब्रिडाइज्ड हैं sp2 और ये यहाँ सारे कार्बन क्या हाइब्रिडाइज्ड हैं sp3 इसलिए इट विल बी 1 ग्रेटर देन 2 ग्रेटर देन 3 ग्रेटर देन 4 ये जेई एडवांस का क्वेश्चन है हो गया सॉल्व अच्छा है अब यहाँ पर इन दोनों में से कौन सा स्ट्रॉन्गर अमाइन होगा सो मोर बेसिक अमाइन जब ओपन चेन स्ट्रक्चर होता है और रिंग में बॉन्डेड होता है नाइट्रोजन रिंग वाला ज्यादा है कैन आई से ये भी 3 डिग्री है ये भी 3 डिग्री है मैम रिंग वाला आएगा शायद रिंग वाला मोर बेसिक होता है हाँ चलो बराबर डिग्री सेम है दोनों का पर ये नाइट्रोजन रिंग में है और ये नाइट्रोजन ओपन चेन में है तो रिंग वाला ज्यादा बेसिक होता है आई टेल यू द रीजन इज पिरामिडल इन्वर्जन आई टेल यू व्हाट इज पिरामिडल इन्वर्जन इसका नाम ट्राइथाइल अमाइन है कॉमन नेम ट्राइथाइल अमाइन क्यों कितने अमाइन कितने इथाइल ग्रुप्स है यहाँ पर 3 हाँ तो ट्राइथाइल अमाइन इसका कॉमन नेम है और इसका नाम है क्विनिक्लिडिन ये कॉमन नेम्स लिख रही हूँ क्विनिक्लिडिन मैंने तो खाली ऐसा तुक्का मारा मेरे को ऐसा लगा कि भाई ये छोटा है तो अभी ये बड़ा होगा ऐसा करके और ये इसमें ज्यादा है तो भी ऐसा कर ली तुक्का मार लो नाम का तुक्का मारा नहीं मैम डायग्राम अरे मतलब स्ट्रक्चर देख के नाम का तुक्का तो मार ही नहीं सकते हो ये नाम कभी समझ में भी आएगा क्या सोच में भी आएगा क्या मैम नाम बता ही नहीं थे कोई क्या लिखा है कोई नहीं क्या लिखा बता मैं वो कुछ बता भी नहीं था ओके सो नाउ आई विल टेल यू व्हाट इज पिरामिडल इन्वर्जन डिड यू ऑल राइट दिस ऑर्डर फर्स्ट ऑफ ऑल हाँ मैम हो गया लिख के So now I will explain you what is pyramid. Okay. When I started with IUPAC, starting में थोड़ा-थोड़ा अलग लगा होगा ना सब कुछ एकदम all of a sudden पूरा physical chemistry से जब change हो गया organic में हाँ इतना सारा नाम मैं तो सोच रहा हूँ ये क्या हाँ पहले वो IUPAC धीरे-धीरे पहले जब करते हैं तब tough लगता है बच्चों को उसके बाद जब GOC शुरू करते हैं तो IUPAC easy लगने लगता है GOC tough लगता है फिर GOC का हेडेक कम होता है इतने में आ जाता है नेक्स्ट चैप्टर आइसोमेरिज्म आइसोमेरिज्म जैसे करते हैं तो उनको जीओसी इजी लगने लगता है इट इज लाइक दैट एवरी चैप्टर व्हिच आई एम गोइंग टू डू नाउ विल मेक यू फील दैट द चैप्टर डन बिफोर इट वाज मच इजीियर ओके हां मैम अच्छा है ना थोड़ा मोटिवेट हो गया मैम सबसे पहले हार्डेस्ट चैप्टर ही शुरू करते थे ना क्या समझ में नहीं आता उसी से स्टार्ट करना चाहिए था उट लर्निंग एबीसी एबीसीडी कैन यू राइट अ सेंटेंस
नो और आप लोगों ने तो ऑर्गेनिक पहले किया भी नहीं है, आई डोंट थिंक आई हैव डन ऑर्गेनिक इन 9th एंड 10th. आई हैड ऑर्गेनिक इन 9th, मतलब बहुत बेसिक. हम इवन आई हैड इट, बट दैट वाज ऑल क्रैमिंग अप ना, मगिंग अप पूरा ऑर्गेनिक. कुछ अंडरस्टैंडिंग से किया था. वी वर टॉट अंटिल फंक्शनल ग्रुप्स. हां बट देन यू ऑल हैव जस्ट क्रैम्ड अप, इवन इफ दे हैव टॉट यू एनी रिएक्शंस, यू ऑल हैव जस्ट क्रैम्ड अप, एम आई राइट? No, we had types of polymerization and all, which we actually had to not learn the equations, but agar concept aata to tum koi bhi equation solve kar sakte ho. That is what organic is all concept based. Organic aur maths mein koi difference nahi hota hai. Jaise maths mein you have to arrive at the answer by going through the steps, am I right? Waise organic mein bhi you will arrive at the answer by going through the mechanism. Mechanism karne ke baad hi uska answer nikal sakte hain. So I don't find any difference between organic and maths. Stepwise, ja ja ke you have to get the final answer. वहाँ पे numbers है, यहाँ पे carbon है. हाँ, that's what. Here you are going to play with carbon. चलो, let's go ahead. हाँ, now I was explaining pyramidal inversion. I think inversion have you heard about fluxional molecules? What, ma'am? Fluxional. Bonding में किया था? I don't. Fluxional किया था या नहीं किया था? नहीं किया है. Bonding कब सीखा था? अभी सीखा होगा ना बॉन्डिंग, अभी तो सीखा होगा बॉन्डिंग में. पहले गैसेस सीखा, अभी थर्मोडायनामिक्स का अपना चालू है. केमिकल बॉन्डिंग इज ओवर. अच्छा, एंड हु टुक फॉर यू केमिकल बॉन्डिंग? एमसीएच सर. एमसीएच सर. ओके ओके. Okay, now in case of amines, the nitrogen in the center is what hybridized first of all. Then there are three sigma bonds and one lone pair. Am I right? Yeah. You have to add the number of sigma bonds and the number of lone pairs to get the number of hybrid orbitals. Sigma bonds plus lone pairs. हाँ, सिग्मा बॉन्ड इसमें तीन है और लोन पेयर एक है, तो टोटल कितने हो जाएंगे हाइब्रिड ऑर्बिटल्स? हाँ, चार, मतलब sp3. समझा? यस. sp3 हाइब्रिडाइजेशन के लिए व्हाट इज द ज्योमेट्री? टेट्राहेड्रल. ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल होगा, डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल होगा. यहाँ पर डिस्टॉर्टेड क्यों? Lone pair bond pair repulsion. Yes, because of the lone pair bond pair repulsion being more than bond pair, correct? So geometry is distorted tetrahedral. What about the shape of the molecule? Shape में हम lone pair को hide करते हैं और जो बचा हुआ है वो shape होता है. तो lone pair को छुपा दो और बचा हुआ जो भी है वो shape होगा molecule का. Shape will be what? पिरामिडल होगा. यस, ट्राइगोनल पिरामिडल. पिरामिडल कैसे होगा? नाइट्रोजन विल लाई द टॉप ऑफ अ ट्राइंगल एंड दीज थ्री ग्रुप्स आर गोइंग टू फॉर्म द बेस ऑफ द ट्राइंगल. एम आई राइट? मैम एक बार आप ड्रॉ करके बोलो तो. पिरामिडल में नाइट्रोजन ऊपर होगा और ये बाकी के तीन ऐसे नीचे होंगे, ट्राइंगल बनाएंगे ना ये ऐसे. हाँ हाँ, तो इसको पिरामिडल शेप बोलते हैं. एम आई राइट? हाँ मैम, इसको पिरामिडल बोलते हैं. अब दिस अंडरगोज अ पिरामिडल इन्वर्जन. पिरामिडल इन्वर्जन में क्या होता है? ये लोन पेयर ऊपर की तरफ है, मैंने बनाया है. एम आई राइट? और ये तीनों ग्रुप्स मैंने नीचे की तरफ दिखाए हैं. पिरामिडल इन्वर्जन में क्या होता है? ये जो लोन पेयर है ये थोड़ा नीचे आने लगता है और ये जो ग्रुप्स हैं वो ऊपर की तरफ जाते हैं. धीरे धीरे क्या हो जाता है?
ये नीचे वाले ग्रुप जो होते हैं वो ऊपर हो जाते हैं और जो लोन पेयर है वो नीचे की तरफ आ जाता है, तो ये पूरा इन्वर्जन। अच्छा अम्ब्रेला देखा है, अम्ब्रेला, अम्ब्रेला को जब तेज हवा आती है तो कैसे वो इन्वर्ट हो जाता है, देखा? अम्ब्रेला उल्टी हो जाती है, देखो जब बहुत तेज हवा आती है मैम, तो वो अम्ब्रेला इन्वर्जन इज पिरामिडल इन्वर्जन, इट इज लाइक इन्वर्जन, फाइन। जैसे अम्ब्रेला कैसे इन्वर्ट होती है वैसे इस तरह का ये इन्वर्जन होता है। तो ये ज्योमेट्री अपना ये फॉर्म से ये फॉर्म में चेंज करता रहता है, फिर जब ये बनेगा उसके बाद फिर से क्या होगा, ये जो ग्रुप्स ऊपर गए हैं वो नीचे आ जाएंगे और लोन पे फिर ऊपर आ जाएगा तो ये बन जाएगा। दिस कीप्स ऑन हैपनिंग, दे कीप ऑन कन्वर्टिंग फ्रॉम वन फॉर्म टू अदर, दिस विल चेंज इनटू दिस एंड दिस विल कीप ऑन चेंजिंग इनटू दिस एंड सून देयर इज एन इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश्ड बिटवीन द टू। इक्विलिब्रियम मतलब द रेट एट विच दीज आर गोइंग टू गेट इंटर कन्वर्टेड इनटू ईच अदर बिकम सेम, द रेट एट विच दिस कन्वर्ट्स इनटू दिस विल बिकम द सेम एज रेट एट विच दिस कन्वर्ट्स इनटू दिस। नाउ बिकॉज ऑफ दिस interconversion between the two pyramidal forms, the lone pair of nitrogen becomes less available for the acid to attack, because lone pair ghumta reh raha hai molecule mein, to H plus jaldi isko locate nahi kar pata hai aur attack nahi kar pata hai, and that is why this becomes a weaker base than the ring wala. Ring wale mein pyramidal inversion ho hi nahi sakta hai, kyunki ye lone pair agar us taraf jane ki karega, ye pura ye ring hai na, am I right? ये नाइट्रोजन यहाँ तीनों हाँ यहाँ इस पॉइंट पे जुड़े हुए हैं ये तीनों, तो ये इन्वर्ट नहीं हो सकते हैं, समझा? हाँ मैम। पिरामिडल इन्वर्जन कुछ जैसा है नहीं, तो ये लोन पेयर रेडिली अवेलेबल है H प्लस को अटैक करने के लिए, दैट इज व्हाई दिस एक्ट्स एज अ स्ट्रॉन्गर बेस देन दिस। ओम ओम कर क्या रहे हो तुम? ओम आई सॉ यू, सो के पढ़ रहे हो? हाँ मैम। लेट के कोई पढ़ सकता है? लिखोगे कैसे सकते हो? नहीं लेट के नहीं, मतलब खड़ी समझने के टाइम में लेट के पढ़ रहा हूँ। क्या होता है? मतलब समझता हूँ ना, समझ आप जो समझ समझाते हो ना तभी मैं खड़े से लेटता हूँ। अच्छा ये क्या बोल रहे हो? हाँ? कुछ नहीं, ये क्या बोल रहे हो अभी तुम, वो बताओ। लेट के अच्छे से समझता है? नहीं मैं ऐसा है, नहीं बोल रहा हूँ। लेट के नींद आती है अच्छे से समझता हूँ ना, तभी मैं खाली खाली ऐसे लेट जाता हूँ। तुमने स्पेस बार दबा दिया होगा, लैपटॉप यूज कर रहे हो? नहीं मैम। तो क्या यूज? मोबाइल में। मोबाइल में हो? हाँ वर ओ मोबाइल में, इसलिए वरना थोड़ी लेट था मैम। यहाँ पर आधे लोग तो लेटे हुए होंगे, मुझे पता है। सो नेक्स्ट क्लास से व्हाट आई विल डू इज आई विल आस्क यू टू कीप द वीडियोस ऑन सो दैट आई कम टू नो कि कौन लेट के पढ़ रहा है कौन बैठ के पढ़ रहा है। हाँ मैम, अभी तो वैसे भी मैं बाहर हूँ ना, इसलिए। बाहर कहाँ हो? गाँव में। घर पे? घर है वहां तुम्हारा? हाँ मैम। इसीलिए आराम कर रहे हो? हाँ मैम। ठीक है, मैं कहाँ से कहाँ चली गई, देखो। पिरामिडल इन्वर्जन इज ऑब्जर्व्ड इन ओपन चेन अमाइंस बट नॉट इन रिंग फॉर्म। ring form mein the ring will not be able to turn the other side because the carbon atoms are joined at this point, so the protonation of this nitrogen occurs at a faster rate as compared to the protonation of this nitrogen, and that is why cyclic amines will be stronger Lewis bases than the open chain ones. Did you understand this now? Fluxional molecules wo hote hain jo apne geometries change karte hain. Have you all done this in bonding or not done in bonding? Fluxionality will increase the stability due to increase in entropy. Have you heard about entropy? नहीं मैम, अभी आएगा वो thermodynamics में. It's the next topic. हाँ, entropy is nothing but it is degree of freedom. Sorry, entropy. Molecule को जितना freedom मिलेगा, उतना ज़्यादा stable हो जाएगा वो.
okay? You know, molecules are not very rigid as such. जो हम बॉन्ड एंगल्स वगैरह जो हम बॉन्डिंग में हम पढ़ते हैं बॉन्ड एंगल्स वगैरह, जैसे वाटर में बॉन्ड एंगल हम कितना देते हैं, HOH बॉन्ड एंगल कितना देते हैं हम? We say the bond angle is 104 degree 5 minutes, ना? नहीं, 104.5 degrees. 104.5 degrees. पर ये actually 104.5 degrees कहाँ रहेगा? Zero Kelvin पे रहेगा, okay? जहां पे कुछ एनर्जी अवेलेबल नहीं रहती है मॉलिक्यूल को. मगर रूम टेम्परेचर पे, इज रूम टेम्परेचर जीरो केल्विन? नो. तो जैसे जैसे एनर्जी बढ़ता है जीरो केल्विन से, जैसे जैसे एनर्जी बढ़ता है द मॉलिक्यूल गेट्स एनर्जी टू स्ट्रेच टू बेंड. वैसे जैसे ये बॉन्ड एंगल्स कैन कीप ऑन चेंजिंग, ये एच, ये बॉन्ड लेंथ भी चेंज हो सकता है. ये यू नो बॉन्ड इज कंसिडर्ड एज अ स्प्रिंग. ये सब तुमने मोड्स ऑफ वाइब्रेशन नहीं किया है गेशियस स्टेट में? नहीं मैम. डोंट टेल मी. नहीं किया है मैम. डिग्री ऑफ फ्रीडम नहीं बताया सर ने? नॉट येट मिस. गेशियस स्टेट इज ओवर? हाँ हो गया. डिग्री ऑफ फ्रीडम इज नॉट बीन डन. ऐसे उसमें मैम तो आपको सिखा दो ना सर को, पूछना नहीं तो अभी नेक्स्ट क्लास में, ठीक है? एमसीएस सर ही पढ़ा रहे हैं डिग्री. यस मैम, एमसीएस सर ही पढ़ा रहे हैं. तो उनको बोलना वो डिग्री ऑफ फ्रीडम का कराने के लिए. वाइब्रेशनल मोड्स होते हैं उसमें, रोटेशनल मोड्स होते हैं, वो सब डिग्रीज ऑफ फ्रीडम में आते हैं. नॉन लीनियर मॉलिक्यूल का कितना होता है, लीनियर मॉलिक्यूल का डिग्री ऑफ फ्रीडम कितना होता है, ऑल दिस इज अ पार्ट ऑफ गैसीय स्टेट. दिस इज अ पार्ट ऑफ एंट्रोपी, राइट? नो नो, इट इज अ पार्ट ऑफ गैसीय स्टेट. द मोड्स, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम जो मिलते हैं ना हमें, इवन एटॉमिक स्ट्रक्चर में अगर हम देखते हैं, एटॉमिक स्ट्रक्चर अगर हम पढ़ते हैं और इन दोनों में से स्टेबल कौन सा ज्यादा है? ऊपर वाला. क्यों? क्योंकि हंड्स ने बोला था, करेक्ट? यस, हंड ने बोला था इसलिए. मतलब कोई भी कुछ भी बोलेगा आप लोग एग्री करोगे. मैम भी तुमको कोई स्टेटमेंट दे दूंगी तो तुम लोग एग्री कर लोगे. हाँ मैम, हाँ मैम, करना पड़ेगा, करना पड़ेगा. अरे मैम, 100% का भरोसा है आप पे, आप गलत नहीं बताओगे हम लोग को, बराबर? और मैंने बता दिया, मेरा मूड हुआ गलत बताने का. नहीं मैम, टीचर का मूड पे थोड़ी होता है, टीचर तो हमेशा सही बताता है. अच्छा, हंड ने ये रूल क्यों दिया? व्हाई डिड ही से दैट दिस फॉर्म इज मोर स्टेबल देन दिस फॉर्म ऑफ द एटम? इलेक्ट्रॉन रिपल्शन. ठीक है, एक तो रिपल्शन है और दूसरा क्या है? एक्सचेंज एनर्जी सुना होगा आपने. Yes, ma'am. Exchange energy में क्या होता है? This electron can exchange its position with this. Yes. This can also exchange over here. Am I right? Yes. हाँ मैम. So how many exchanges for the first electron? Two. Second electron का इससे exchange हो सकता है. Am I right? So total yes. number of exchanges in the atom will be how many here? Three. इसमें एक ही exchange possible है. क्योंकि एक्सचेंज में स्पिन को चेंज नहीं कर सकते हैं, इसका एंटी पैरेलल स्पिन है इससे. एम आई राइट? यस. दिस कैन नॉट एक्सचेंज, बट दिस वन विल एक्सचेंज विद दिस वन. सो हाउ मेनी एक्सचेंजेस पॉसिबल? एक्सचेंज इज नथिंग बट फ्रीडम ना. इधर इलेक्ट्रॉन्स को ज्यादा फ्रीडम है या इधर इलेक्ट्रॉन्स को ज्यादा फ्रीडम है घूम के आने के लिए? फर्स्ट केस, ऊपर वाला. हाँ, तो दिस हैज मोर फ्रीडम, मोर एंट्रोपी, मोर एंट्रोपी सो मोर स्टेबिलिटी. गॉट इट? Yes, ma'am. वैसे ही अगर ये मॉलिक्यूल का अगर बॉन्ड एंगल पूरा 104.5 ही रहेगा अगर, तो मॉलिक्यूल रिजिड होगा ना, मूवमेंट नहीं होगा उसका कुछ भी, है ना, राइट? बट रूम टेम्परेचर एनर्जी कैन ब्रिंग अबाउट द चेंज इन दीज बॉन्ड एंगल. द बॉन्ड्स कैन गो लाइक दिस, मतलब ये इधर जा सकता है, तो बॉन्ड एंगल बढ़ेगा.
या तो ये इधर अंदर आएगा, ये इधर अंदर आएगा, तो बॉन्ड एंगल कम होगा, ये सब होते रहता है मॉलिक्यूल में. ये जो मैंने अभी अभी डिस्क्राइब किया इसको सीजरिंग बोलते हैं. हैव यू हर्ड अबाउट सीजरिंग? सीजर्स कैसे चलता है? टू एंड फ्रो चलता है ना. हाँ देखो सीजर ऐसा होता है ना. हाँ वो तो इमेजिंग के ना, जब इसको आप प्रेस करते हो तो ऐसे नजदीक आते हैं ना. और जब इसको खोलते हो तो ये दूर जाते हैं ना, राइट? यस. तो द बॉन्ड एंगल कीप्स ऑन चेंजिंग ना. रिजिड स्ट्रक्चर, रिजिडिटी जितना ज्यादा होगा उतना स्टेबिलिटी कम होता है. ओके, जितना मूवमेंट होगा मॉलिक्यूल का उतना ज्यादा फ्रीडम मिलता है उसको. इज दैट अंडरस्टूड? That is called as degree of freedom. Why does evaporation occur? You know, evaporation can occur even at room temperature. Do you agree? Yes, ma'am. Yes, ma'am. अगर मैंने फ्लोर पे पानी स्पिल कर लिया, after some time what happens? थोड़े time में सूख जाता है. कैसे? मैंने फ्लोर को 100 degrees पे heat किया था क्या? No, ma'am. जो you know the boiling point of water is 100 degrees Celsius. Yes, ma'am. But did I heat the floor to 100 degrees Celsius so that the water evaporates? No, ma'am. So why did the water evaporate? Ma'am, जो हवा चल रही है वो air molecules और water surface molecules से collide करते हैं, they pass on momentum, and therefore the surface molecules escape the liquid bond and they turn into gas. But why would they prefer doing so? Freedom मिलती है. Yes, because the gaseous state has maximum freedom. Am I right? Yes, ma'am. सबसे ज्यादा तभी सबसे रिजिड फॉर्म कौन सा होता है? सॉलिड फॉर्म होता है. डू यू एग्री? यस. सो सॉलिड फॉर्म चेंजिंग इनटू गैसियस फॉर्म और सॉलिड चेंजिंग इनटू लिक्विड, कैन आई से मॉलिक्यूल्स को फ्रीडम ज्यादा मिलता है उसमें? नेक्स्ट फ्रीडम. यस. तो वहां पर एंट्रोपी इंक्रीज होता है. तो रिजिडिटी विल नेवर बी फेवर्ड बाय अ मॉलिक्यूल. मोर फ्रीडम इट नीड्स, एंड दैट इज व्हाई फ्लक्शनल मॉलिक्यूल्स एक्चुअली आर those molecules which can actually change their geometries at room temperature. The best example I could give you here is this compound. ये है PF5, phosphorus pentafluoride. इसका geometry बताओ मुझे. Sorry, pentagonal bipyramidal. No. ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, करेक्ट? दिस इज अ ट्राइगोनल बाइपिरामिडल. पांच सिग्मा बॉन्ड्स है ना, तो पांच हाइब्रिड ऑर्बिटल्स होंगे ना. कोई लोन पेयर तो है नहीं, तो पांच हाइब्रिड ऑर्बिटल्स मतलब sp3d होगा हाइब्रिडाइजेशन. sp3d के लिए ज्योमेट्री क्या होता है? ट्राइगोनल बाइपिरामिडल. So this is a trigonal bipyramidal geometry. अब इसमें ये positions को axial positions बोलते हैं, am I right? Yes. और ये equatorial positions होते हैं. You all have done axial equatorial या ये भी नहीं किया? Yes, ma'am. किया. You know axial bond here will be slightly longer than the equatorial bond. Yes. Why it will be longer? Bond repulsion. हाँ, ये जो 90 डिग्री पे इसके तीन बॉन्ड्स मिलेंगे, ये बॉन्ड को 90 डिग्री पे तीन बॉन्ड्स है ना. हाँ, ये बॉन्ड उसका 90 पे है, ये वाला भी उसके 90 पे है, am I right? और ये वाले भी 90 पे है. तो ये बॉन्ड एंगल रिपल्शन, बॉन्ड्स के रिपल्शन की वजह से ये बॉन्ड थोड़ा लंबा हो जाता है. ये फ्लोरिन दूर जाता है इन फ्लोरिन एटम्स से. सो दिस बॉन्ड बिकम्स लॉन्गर. नाउ सपोजिंग देयर इज say fluorine 20, ये उसका आइसोटोप होता है. ये बाकी अगर fluorine 19 है, you know what are isotopes? Yes, ma'am. Supposing in the axial position, one of the fluorine 20 isotope is introduced. It is observed that in some time, you will observe that F20 even in the equatorial position. तो ये हुआ कैसे? अब मैंने कहां इंट्रोड्यूस किया था फ्लोरीन 20 को?
मैंने इंट्रोड्यूस कौन से पोजीशन पे किया? एक्सियल पे किया था. यस. और थोड़े टाइम के बाद इफ आई सी इट, वो कहां पर मिल रहा है मुझे? उसने फ्रेंड के साथ रूम बदली कर लिया. हाँ, समझा कैसे गया. एक्चुअली व्हाट हैपेंस इज दिस ट्राइगोनल बाइपिरामिडल changes into square pyramidal and that square pyramidal again changes back into trigonal bipyramidal. Square pyramidal mein kya hoga, dekho ye jo f jo upar ka 20 hai, that comes in the same plane as these three fluorine. To jab f idhar aata hai, ye fluorine ko accommodate karne ke liye ye fluorine thode dur ho jate hain, par charo fluorine ek hi plane mein rehte hain. Fir charo fluorine ek hi plane mein ho jayega to square arrangement ho jayega wo. Am I right? Yes, ma'am. So that will turn into square pyramidal. अब जो चार फ्लोरीन है उसमें से तीनों में से कोई भी एक फ्लोरीन वापस ऊपर चला जाएगा to give you back the trigonal bipyramidal. तो कोई भी फ्लोरीन जा सकता है, 19 भी जा सकता है, 20 भी जा सकता है. Am I right? Into the actual position. So this is the fluxional molecule. Fluxional because geometry ये change होते करता रहता है. अगर आपको नहीं चाहिए कि geometry change नहीं करे, then you have to start cooling it to zero Kelvin. Because zero Kelvin पे molecule को energy नहीं होगा ये सब करने के लिए. Is that understood? तो chemical bonding जो bond angles predict करता है, जो bond lengths predict करता है, all those are the क्या बोलते हैं? They are the angles and the bond lengths are predicted at. मतलब उसमें कुछ distortion नहीं होता है तब, और उसमें कुछ क्या बोलते हैं? एनर्जी नहीं होता है मॉलिक्यूल्स को अपने बॉन्ड एंगल्स वगैरह चेंज करने के लिए. बट जैसे जैसे हम रूम टेम्परेचर की तरफ आते हैं, मॉलिक्यूल के पास एनर्जी आ जाता है तो वो अपने एंगल्स वगैरह चेंज करता रहता है. इज दैट अंडरस्टूड? यस मैम. हां मैम. ओके, तो फ्लक्शनैलिटी हियर इन द अमाइंस, फ्लक्शनैलिटी इज ऑब्जर्व्ड इन केस ऑफ ओपन चेन अमाइंस. दैट मेक्स एन ओपन चेन अमाइन अ वीकर बेस देन द रिंग फॉर्म ऑफ द अमाइन. रिंग फॉर्म हियर विल बी अ स्ट्रॉन्गर लुईस बेस देन द ओपन चेन, बिकॉज ओपन चेन में फ्लक्शनल होता है वो मॉलिक्यूल. हैव यू अंडरस्टूड दिस पार्ट? यस मैम. बहुत बड़ा डाउट है यहाँ पर? नहीं मैम. और सर को बोलना जरा वो वाइब्रेशनल एनर्जीज वगैरह करने के लिए, फ्रीडम, डिग्री ऑफ फ्रीडम वगैरह. ठीक है? हाँ मैम. एक मिनट मैम, नाम बोलो तो वापिस एक बार. क्या बोल आपने? किसका नाम आपने बोल रहा है? सर को कुछ बोलने को. वो डिग्रीज ऑफ फ्रीडम करने के लिए, डिग्री ऑफ फ्रीडम और वाइब्रेशनल मोड्स ऑफ एनर्जी, वाइब्रेशनल ये क्या बोलते हैं, वाइब्रेशनल मोड्स ऑफ गैसियस स्टेट का सेक्शन है ना. हाँ, गैसियस स्टेट का. वाइब्रेशनल, रोटेशनल वो सब चाहिए. ओके मैम. वाइब्रेशनल मोड्स ऑफ सर को बता देना, सर करा दे. ठीक है, कैन आई प्रोसीड? हाँ, तो ये आई थिंक ये पार्ट नहीं पूछेंगे ना उसमें. सर पेपर सर नहीं बनाया होगा ना. आई डोंट नो, आई डोंट थिंक दे विल आस्क यू दोस वाइब्रेशनल मोड्स एंड रोटेशनल मोड्स ऑफ फ्रीडम. वाइब्रेशनल मोड्स एंड रोटेशनल मोड्स. मैंने मॉड्यूल चेक किया, मॉड्यूल में गैसियस स्टेट में ये टॉपिक्स नहीं लिखे हुए हैं. आई थिंक दिस इज ए पार्ट ऑफ थर्मोडायनामिक्स, आई एम स्टिल चेकिंग. अच्छा, ठीक है, तो आई मे बी यू विल डू इट इन थर्मोडायनामिक्स. सर से पूछ लेना कहाँ पर करते हैं. ठीक है,
क्योंकि आई रिमेम्बर गैसीय स्टेट में होता है ये नॉन लीनियर लीनियर मॉलिक्यूल के लिए कितने डिग्रीज ऑफ फ्रीडम होते हैं वो सब आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग इट इज डन इन गैसीय स्टेट में. आपको मॉड्यूल एडवांस नहीं दिया है ना? हाँ मैम. अच्छा मेरे पास तो नहीं है. आई थिंक अगर ये आप इसमें देखोगे जो रेफरेंस बुक्स हैं. What reference book are you using for physical chemistry? N Awasthi. That is for questions, na? Theory के लिए कोई और लिया है? M.S. Chauhan. अरे M.S. Chauhan organic है. No, ma'am. Ma'am, gaseous state में ideal gas, then Graham's law, eudometry, KTG, real gas, compressibility. बस इतना ही है. Okay, okay. मैम पर आधे से ज्यादा तो मॉड्यूल में लिखा ही नहीं रहता है पता नहीं क्यों. नहीं वैसे सर लोग कराते तो हैं मेरे हिसाब से तो आई थिंक दे डू इट इन गैसीय स्टेट ओनली. फिर भी उनसे पूछ लेना कि गैसीय स्टेट में होता है या थर्मोडायनामिक्स में. ठीक है. हां मैम चलो आई विल कंटिन्यू विद माय टॉपिक. ये हो गया बेसिक स्ट्रेंथ. ओके इंडक्टिव इज डन. नाउ आई विल गो फॉर द सेकंड वन. Second one was electromeric effect. और दो applications और भी application है inductive के to compare the stability of intermediates. But intermediates मैंने अभी तक शुरू नहीं किए हैं. So I'll come back to inductive effect later on. Yes, Sushmita, you have to use NCERT. You have to do it from NCERT. Today I will speak to you all about what all notes, kya refer karna hai, kaise padhna hai. I'll talk to you all in the evening. Fine. Okay, ma'am. So now let us go for the next type of electronic displacement, which is electromeric effect. Pehle to inductive effect is displacement of which type of electrons? Sigma electrons? Yes. Haan, but electromeric effect is the displacement of pi electrons. So just write down what is electromeric effect. मैम वो अपना MS Chauhan का अपना PDF भेजा था ना उसमें एक पेज में तो ना कुछ दिख ही नहीं रहा है. हाँ पता है मेरा मेरे पास भी वही बुक है ना. फिर मैं देखती हूँ मेरे पास अगर MS Chauhan physical copy है अगर तो वो पेज नंबर I will send it across. Fine. Okay मैम. Write down electromeric effect. The displacement of a pi bond. The displacement of a pi bond. Towards one of the atoms. The displacement of a pi bond towards one of the atoms in presence of a reagent. The displacement of a pi bond towards one of the atoms in presence of a reagent is called as electromeric effect. The displacement of a pi bond towards one of the atoms in presence of a reagent is called as electromeric effect. Electromeric effect. It is a temporary effect. It is a temporary effect. And results in complete polarization of the molecule. It is a temporary effect and results in complete polarization of the molecule. Likh liya? Ma'am, can you repeat the first line?
the displacement of a pi bond, the displacement of a pi bond towards one of the atoms in presence of a reagent is called as electromeric effect. It is a temporary effect. And causes a complete polarization of the molecule. Fine? Yes, ma'am. Thank you. Let me explain now what is electromeric effect. What is this compound? Ethene. Ethene, when you add HCl, you get the formation of ethyl chloride. इस रिएक्शन में हुआ क्या है? पाई बॉन्ड ब्रेक हुआ है, am I right? पाई बॉन्ड ब्रेक होके H has reacted with one carbon and Cl has gone to the other carbon to get ethyl chloride. This type of reaction is called as an addition reaction. Now, addition reactions are those in which two compounds react to give you a single product. Are two compounds reacting to give you a single product? Yeah. Yes. In other words, A plus B giving you C. This type of addition, this type of reaction is called as an addition reaction. Okay. Two compounds here are reacting to give you a single product. Okay. अब ये हुआ कैसे होगा reaction? Let us see. First of all, addition reactions occur only on compounds having pi bonds. जब तक पाई बॉन्ड नहीं होता एडिशन नहीं होता। अनसैचुरेटेड। अब ये इन दोनों को आप मिक्स करके व्हेन यू स्टार्ट हीटिंग द फर्स्ट थिंग इज द HCl बॉन्ड ब्रेक्स इट विल गिव यू व्हाट कैन आई से इट विल गिव यू H प्लस एंड Cl माइनस डू यू एग्री यस You'll get H plus and Cl minus. Ab alkene mein H is having a positive charge. H will be attracted to a negative charge. Do you agree? Yes. Is there any negative charge in this molecule? Sorry. Is there any negative charge in the molecule? No. Yes, ma'am. Cl is having what charge? Negative. Negative. Cl is having what charge? Negative. It will be attracted to something which is positively charged. Is there any positive charge here? No. So, when you are adding this reagent to the alkene, the first thing what happens is the pi bond here is displaced completely to one of the atoms. If it goes to the left carbon, what charge will be created here? Electrons negative. Are moving here. Negative charge will be created here. Negative. Yeah. यहाँ पे क्या charge create होता है? Positive. हाँ. Can I say ये pi bond either shift हो या इधर shift हो, it won't matter because symmetrical molecule. No. पहला attack H plus करता है because H plus is more reactive. H plus जाके किस carbon को attack करेगा? जो negatively charged है. हाँ तो यहाँ CH3 हो जाएगा am I right और यहाँ पे चार्ज क्या आ जाएगा प्लस और Cl माइनस फिर उसकी तरफ जाएगा am I right did you understand this मैम इस सब ये तो ठीक है बट एक ही बात नहीं समझा अगर वो क्लोरीन को एक पॉजिटिव चार्ज के पास जाना ही है तो वो पुराने हाइड्रोजन के पास क्यों नहीं चला जाता जा सकता है But then, you do you want the reaction to occur or no? You are providing the energy for the reaction to occur, no? Yes, ma'am. Aren't you? HCl को अगर ऐसे ही रखोगे, इसमें ethene नहीं डालोगे तो कुछ नहीं होगा, वो ऐसे ही रहेगा। मगर अगर ethene डाल दिया, so definitely ये ethene का pi bond weak bond है, am I right? And you are heating, you know pi bonds are weak bonds, yes or no? And when you add a reagent to that, this molecule will react. Why will it react? कैसे होगा ये पूरा mechanism? Detail में I'm going to do it under the chapter of reaction mechanisms. Okay?
The details of this will be done under the chapter of reaction mechanisms. Reaction mechanisms will be a chapter done after isomerism. After GOC, I'm going to do isomerism. GOC ke baad isomerism karungi, uske baad reaction mechanism. There I will tell you ke reaction hote kyun hai. Jab do cheeze hum mix karte hain, toh why does the reaction occur? And what type of reaction will occur? That also I will tell you. And when it occurs, it goes through what process? All that I'll be describing in this chapter. Fine? Huh. Apart from that, anything else you want to ask here? Okay. Now, this displacement of a pi bond in presence of a reagent is called as electromeric shift. Can this pi bond shift on its own if I don't add the reagent? Nahi, ma'am. Huh. So can I say it is caused by a reagent only? जब तक रिएजेंट ऐड नहीं करोगे क्या ये पाई बॉन्ड खुद ही शिफ्ट हो जाएगा क्या किसी भी एटम पे? मैम ये रिएजेंट HCl है या हीट है? रिएजेंट तो HCl है ना? This is the reagent and this is the substrate. You know what is the difference between a substrate and a reagent? मैम बायोलॉजी वाला सब्सट्रेट पता है. हाँ तो ये ऐसा ही सब्सट्रेट होता है, सेम ही होता है सब्सट्रेट. बायोलॉजी में सब्सट्रेट क्या होता है? जो कुछ रिएक्ट होता हो लाइक एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स. सपोजिंग इन दिस आई वांट टू प्रिपेयर इथाइल क्लोराइड. आई एम इंटरेस्टेड इन प्रिपेयरिंग इथाइल क्लोराइड, दैट इज दिस कंपाउंड. आई विल हैव टू स्टार्ट विद व्हाट? आई विल स्टार्ट विद व्हाट कंपाउंड? इथीन. यस, ethene mein I'm going to bring about a change and get it converted into ethyl chloride. So I have to bring a change in composition of this molecule. I want to change it to this compound. So this becomes the substrate. Substrate is that compound which undergoes a change in chemical composition. Haan, bolo. Kya? Ethene mein bhi to chlorine dalke ethyl chloride banaya ja sakta hai na? Haan, to wo substrate ho jayega usme. इथेन को अगर इथाइल क्लोराइड में चेंज कर रहे हो तो आप इथेन बिकम्स अ सबस्ट्रेट. समझा? यहां पर मैं क्या ले रही हूं टू प्रिपेयर इथाइल क्लोराइड? इस रिएक्शन में मैंने क्या लिया टू प्रिपेयर इथाइल क्लोराइड? आई टू इथीन. नो, सो इथीन बिकम्स माय सबस्ट्रेट बिकॉज इथीन इज गोइंग टू अंडरगो अ चेंज इन केमिकल कॉम्पोजिशन टू फॉर्म इथाइल क्लोराइड. व्हाट एम आई एडिंग टू ब्रिंग अबाउट दिस चेंज ऑन इथीन? HCl. So that becomes the reagent. So reagent is a substance added to the substrate in order to bring about a change in its chemical composition. Is this understood now? Yes. Okay. So ye ho gaya substrate. Will the substrate, will the pi bond in the substrate shift on its own without adding the reagent? No, ma'am. No. ये रिएजेंट की वजह से ही पाई बॉन्ड शिफ्ट हुआ है. डू यू एग्री? यस. और जब पाई बॉन्ड शिफ्ट हुआ तो यहाँ पर पूरा नेगेटिव आया और यहाँ पर पूरा पॉजिटिव. पूरा मतलब कंप्लीट नेगेटिव कंप्लीट पॉजिटिव. डिड इट गेट पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव और कंप्लीट? नो, कंप्लीट. कंप्लीट. हाँ, सो दिस इज कंप्लीट. अनलाइक इंडक्टिव, इंडक्टिव इफेक्ट में डिस्प्लेसमेंट पूरा नहीं हो जाता है, राइट? पार्शियल होता है. इसमें कंप्लीट ट्रांसफर होता है. तो ये कंप्लीट पोलराइजेशन, एक एक पार्ट नेगेटिव हो जाता है, एक पार्ट पॉजिटिव हो जाता है. एम आई राइट? यस मैम. इंडक्टिव में पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव होता है, इसमें कंप्लीट नेगेटिव कंप्लीट पॉजिटिव. और क्या ये चार्ज थोड़े टाइम के लिए जनरेट होता है? एम आई राइट? रिएक्शन के बीच में जनरेट होता है और फिर फाइनली प्रोडक्ट बन जाता है. सो इज दिस चार्ज ऑन द मॉलिक्यूल परमानेंट? जब ये पाई बॉन्ड शिफ्ट होगा तो थोड़ी देर के लिए यहाँ पे नेगेटिव और यहाँ पे प्लस आएगा ना? हाँ मैम, एक मिनट रिपीट करो तो वापिस से CH वाला. क्या आप क्या रिपीट करूँ? ओ ये राइट हैंड साइड वाला CH3 और CH2 क्या बोल रहे थे आप? एक मिनट रुको, अभी इसमें इंडक्टिव इफेक्ट है. डू यू एग्री? हाँ. इंडक्टिव इफेक्ट की वजह से यहाँ पे डेल्टा माइनस यहाँ पे डेल्टा प्लस होगा मॉलिक्यूल में और ये चार्जेस परमानेंट होंगे मॉलिक्यूल में. डू यू एग्री? हाँ.
ये रहेगा ही ना मॉलिक्यूल में, क्योंकि मॉलिक्यूल में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है. डू यू एग्री? जब ये पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हुआ तो यहाँ पे चार्ज क्या आ गया? नेगेटिव. H प्लस ने इमिजिएटली अट्रैक्ट करके वहां पर वो चार्ज हटा दिया, क्योंकि उसने बॉन्ड बना दिया वहां पर. वैसे ही यहाँ पे जो प्लस आया HCl कंबाइन होके वो पॉजिटिव चार्ज भी हटा देगा यहाँ से. सो कैन आई से ये नेगेटिव और पॉजिटिव टेम्पररी खाली आता है मॉलिक्यूल में थोड़ी देर के लिए, जब तक रिएजेंट ऐड नहीं होता. सो दिस इज अ टेम्पररी इफेक्ट अनलाइक इंडक्टिव इफेक्ट व्हिच इज अ परमानेंट इफेक्ट. इज दिस अंडरस्टूड द डिफरेंस बिटवीन इंडक्टिव एंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक? नाउ आई एम डिस्क्राइबिंग इट वंस मोर. Inductive effect is a displacement of sigma bond. Electromeric effect is a displacement of a pi bond. Inductive effect is a permanent effect. Electromeric effect is a temporary effect. Inductive effect causes partial polarization of the molecule, whereas electromeric effect gives rise to complete polarity in the molecule. Have you understood these points what I have described? Yes. हाँ. अब क्या नहीं समझा है वो बताओ. मैम मैं ऐसे ही पूछ रही हूँ, अगर हम लोग ने इथीन में हाइड्रोजन एज अ रिएजेंट ऐड किया तो वो इथेन बन जाएगा. हाँ. तो तभी भी उसमें पोलराइजेशन होगा? नहीं, उसमें फ्री रेडिकल से जाता है. उसमें जो इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट होता है वो फ्री रेडिकल्स बनते हैं उसमें. आई हैव नॉट डन व्हाट आर फ्री रेडिकल्स, आई विल बी टेलिंग यू व्हाट इज अ फ्री रेडिकल. क्योंकि उसमें जो बॉन्ड है वो होमोलिटिक ब्रेक होता है. होमोलिटिक मतलब क्या होता है और हेटरोलिटिक क्या होता है? अगर मैं क्लोरीन क्लोरीन बॉन्ड ले रही हूँ, हाउ वुड यू एक्सपेक्ट दिस बॉन्ड टू ब्रेक? हेटरो इज डिफरेंट. नहीं नहीं, हाउ वुड यू एक्सपेक्ट अ क्लोरीन क्लोरीन बॉन्ड टू ब्रेक? Giving you chlorine radical, Cl minus, yes. Cl minus. एक इलेक्ट्रॉन ये ले जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन ये ले जाएगा. Am I right? And you will get two chlorine free radicals. Do you agree? Yes. But if I take a HCl bond, will this bond break homolytic? No. H will take plus and Cl will take minus. Yes. Both the electrons are going to be taken away by chlorine here. So this type of bond fission is called as what? Heterolytic bond fission. And this is called as homolytic bond fission. Samjha? When you're adding hydrogen to alkene, there it is homolytic bond fission. Here it is heterolytic because here you're adding a polar reagent. Na? You're adding H plus and Cl minus which are polar. Do you agree? Yes. So the bond also has to shift to one of the carbon. Complete transfer hoga. Ye bond homolytic nahi break hoga. Because you're adding H plus and Cl minus to this. वहां पर जो है हाइड्रोजन के एडिशन में, हाउ वुड यू एक्सपेक्ट दिस एचएच बॉन्ड टू ब्रेक? अगेन होमोलिटिक. एम आई राइट? तो फिर यहां पे पाई बॉन्ड को भी कैसे ब्रेक करना पड़ेगा? हाउ विल आई हैव टू ब्रेक द पाई बॉन्ड देन? पाई बॉन्ड भी होमोलिटिक ब्रेक होगा. एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन पे जाएगा, एक इसके पास, फिर एक एच इसके साथ कंबाइन करेगा, एक एच इसके साथ कंबाइन करेगा. समझा के नहीं समझा? वो फ्री रेडिकल एडिशन होता है. यहाँ पे फ्री रेडिकल ऐड नहीं हो रहा है, यहाँ पे पहले कौन ऐड हो रहा है? पहले कौन अटैक कर रहा है मॉलिक्यूल को? अरे यार, व्हाट इज एच इज अटैकिंग एच प्लस ना? Yes. So will the pi bond here break homolytic or heterolytic? Hetero. पहला अटैक H plus का हो रहा है. Will it break homolytic or heterolytic? Why is nobody answering? Heterolytic. अगर ये homolytic break हुआ तो ये ऐसा बनेगा. Will this react with H plus? No. No. It has to break heterolytic. इलेक्ट्रॉन को या तो इस कार्बन पर ट्रांसफर होना पड़ेगा या तो यहाँ पर. अगर ये इलेक्ट्रॉन पर यहाँ ट्रांसफर हुआ तो यहाँ नेगेटिव चार्ज आ जाएगा जिस पे H plus अटैक करेगा. समझा के नहीं समझा? Basically what I'm explaining here is first you understand that. I'll get into the mechanisms later on. Mechanisms are not to be done at this stage now. I am just telling you के इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट क्या होता है. इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट हमेशा एडिशन रिएक्शन में होता है.
पाई बॉन्ड शिफ्ट होता है. पाई बॉन्ड शिफ्ट्स इन प्रेजेंस ऑफ अ रिएजेंट एंड दैट शिफ्टिंग ऑफ पाई बॉन्ड इन प्रेजेंस ऑफ अ रिएजेंट इज कॉल्ड एज इलेक्ट्रोमेरिक शिफ्ट. इज दैट क्लियर नाउ? यस यस मैम. ओके द डिटेल्स ऑफ that I want to do in our chapter of reaction mechanism. I can't take it here. Now, like you have plus I and minus I, you also have plus C and minus C effect. A plus C effect mein kya hota hai? Jaise ye jo maine example kiya, plus C effect hai ye. Jo ethene ka maine example kiya hai, wo plus C effect hai. Isme kya hota hai? Jo pehla reagent jo attack karta hai, वो उसी एटम पे अटैक करता है जहां पर पाई बॉन्ड शिफ्ट हुए हैं. इफ द रिएजेंट अटैक्स द सेम एटम टू वेयर द पाई इलेक्ट्रॉन्स हैव शिफ्टेड देन दिस टाइप ऑफ इफेक्ट इज कॉल्ड एज प्लस सी इफेक्ट. ई प्लस रिएजेंट अटैक्स इफ द रिएजेंट अटैक द एटम टू विच the pi bond has shifted or the pi electrons have shifted. Then the effect is called as positive inductive effect. Ab negative positive electromeric. Ab negative electromeric batati hu. Ye kaun sa functional group hai? कौन सा फंक्शनल ग्रुप है ये? यू आर एबल टू हियर मी? यस मैम. सी डबल बॉन्ड कौन सा फंक्शनल ग्रुप होता है? एल्डिहाइड या कीटोन हो सकता है. मैं राइट? इसमें पाई बॉन्ड जब ब्रेक होगा इलेक्ट्रॉन किसके पास शिफ्ट होगा? ऑक्सीजन की तरफ जाएगा इलेक्ट्रॉन पे या कार्बन की तरफ? Oxygen. Huh, and what is the reason for that? Because oxygen is more electronegative. Am I right? Yeah. जब मैं reagent add कर रही हूँ, supposing the reagent added is cyanide, Cn minus will go and attack oxygen now, or it will attack carbon? Carbon. Huh, and what is the reason for that? Opposite charge. Because this is negatively charged, it will attack which center? A positively charged center. Do you agree? Positive, yes ma'am. So positive isme carbon ban raha hai, oxygen ban raha hai? Carbon. So wo carbon ki taraf jayega. So can I say here the reagent is attacking the atom from where the pi electrons are moving away? Isse dur ja raha hai. So this type of effect is called as minus E effect. The C effect. Here the reagent attacks the atom from where the pi electrons move away. The reagent attacks the atom from which the pi electrons move away. Isme kya ho raha hai? Reagent attacks the atom to where the pi electrons are shifting. Correct? Difference samjha hai plus C minus C ka? Yes ma'am. So here the reagent attacks the atom from where the pi electrons move away. हाँ बोलो क्या? इसका statement बोलो ना. Reagent attacks where the atom. Reagent attacks the atom from which the pi electrons move away. समझा है ये अभी? हाँ मैम. वॉइस लैग हो रहा है क्या मेरा? नो मैम. हाँ मैम. सो दिस वाज अबाउट इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट. आई विल कम बैक टू दिस लेटर ऑन इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट. नॉट नाउ व्हेन आई स्टार्ट विद एडिशन रिएक्शंस. द नेक्स्ट क्लास आई वांट टू स्टार्ट नाउ इज विद रेजोनेंस. ओके which is a very very important part. Ma'am, resonance bol raha ki wo pi bond koi bhi do atoms ke beech ho sakta hai. Sorry,
resonance is like the pi bond do atoms ke beech pi bond do atoms ke beech mein hoga na nahi it is agar usme do se zyada atoms ho to wo pi bond electron kisi bhi do atoms ke beech bond bana sakta hai na please repeat I'm not getting it what you're saying nahi ma'am it's okay नहीं कुछ डाउट है तो यू कैन गेट इट क्लेरिफाइड नो इश्यूज नहीं मैम कोई डाउट नहीं है आई कैन अलाउ यू द टू राइट ऑन दिस इफ यू वांट एनोटेट यू कैन राइट इट एंड एक्सप्लेन लाइक व्हाट यू वांट टू आस्क यू वांट टू राइट इट ऑन द बोर्ड नो नो ओके ठीक है नाउ आई विल सी यू इन द नेक्स्ट क्लास आई स्टार्ट विद रेजोनेंस ओवर देयर टुडे आई एम मीटिंग यू ऑल इन द इवनिंग एट फॉर द पीटीएम हां बोलो मैम कैन यू जस्ट गिव अ जिस्ट ऑफ This plus C and minus C. I didn't get it. Plus C happens how? If the reagent is attacking the atom where the pi electrons have shifted, then it is plus C effect. And here the reagent attacks the atom from where the pi electrons have shifted away. Let's see. अब ये देखो pi bond shift away हो रहा है ना इस atom पे जहाँ पे reagent attack कर रहा है. साइनाइड पहले कार्बन की तरफ अटैक कर रहा है और इलेक्ट्रॉन्स उससे दूर जा रहे हैं तो दिस इज माइनस सी यहाँ पर एच प्लस उसी एटम पे अटैक कर रहा है जहां पाई इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हुए हैं यस मैम आई विल डू ऑल दिस इन डिटेल डोंट वरी व्हेन आई टेक अप द एडिशन रिएक्शंस नाउ आई विल स्टॉप हियर मीट यू ऑल इन द नेक्स्ट क्लास आई विल डू रेजोनेंस ओवर देयर मैम नेक्स्ट क्लास में अगर आईयूपीएससी का आईयूपीएससी का बुकलेट कंप्लीट चाहिए मुझे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीक ही आएगा ना मेरे नेक्स्ट क्लास सो मैम वी विल डिस्कस द बुकलेट इन द नॉर्मल लेक्चर की एडिशनल डाउट लेक्चर लगाएंगे आई डोंट थिंक यू हैव मेनी डाउट्स ना डू यू हैव नो मैम नो मैम दो या तीन ही मेनी डाउट्स इन द चैप्टर आई डोंट थिंक हां तो हाफ एन आवर में हो जाएगा आई विल डिस्कस इट ड्यूरिंग द लेक्चर ओनली फाइन एट द स्टार्ट ऑफ द लेक्चर आई विल टेक Okay. Okay, ma'am. Thank you. Okay. Chalo, bye. Bye, ma'am. Thank you, ma'am. Yeah, bye.